हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू लुक। दिस इज़ मी सारिका रोजर। आज मैं आप सबके लिए लेके आई हेयर के ऊपर एक और बहुत ही इंफॉर्मेटिव सा व्लॉग, क्योंकि मैं हेयर्स के ऊपर इंफॉर्मेटिव व्लॉग लाती रहती हूँ, आप सबको बहुत पता होगा। तो आप लोग जैसे अक्सर हमारे सैलून है हमारा अपना, तो हमारे पास जो क्लाइंट आती हैं उनमें ज़्यादातर प्रॉब्लम यही होता है, या तो हेयर की प्रॉब्लम होती है या तो स्किन की प्रॉब्लम होती है। तो मैं स्किन के ऊपर भी एक अच्छी सी थ्योरी लेके आऊँगी, तो उसका भी आप लोग वेट कीजिएगा, उसकी भी क्लास जल्द आएगी। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ हेयर के ऊपर बहुत ही अच्छा व्लॉग है। मैं हेयर की ज़्यादातर इसलिए लाती हूँ क्योंकि हेयर की प्रॉब्लम हम लोगों को ज़्यादा सुनने को मिलती है, और आजकल हेयर की प्रॉब्लम, हेयर फॉल्स वगैरह और फिजी हेयर्स, और बहुत कम लोग होते हैं जिनके हेयर थोड़े घने होते हैं या शाइन होती है उनके हेयर में या स्ट्रेट होते हैं। तो बहुत कम लोगों के ऐसे हेयर होते हैं जो अपने हेयर की हिफाजत करना जानते हैं, जिनको पता है वो क्या अपने बालों में लगाएंगे तो उनके हेयर अच्छे होंगे, क्या नहीं लगाएंगे तो उनके हेयर ख़राब हो जाएंगे, डैमेज हो जाएंगे। कुछ लोगों के हेयर अच्छे होते हैं बट वो गलत चीज़ें लगा कर अपने हेयर्स को डैमेज कर लेते हैं, और हमारे हेयर ऐसे चीज़ है जिसको हम लोग डैमेज कर लें तो उसको रिपेयर करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, बट वो रिपेयर होते हैं। तो उसी प्रॉब्लम का आज मैं एक मज़ेदार, एक अच्छा सा, छोटा सा, बहुत ही मतलब अच्छी प्राइस में एक अच्छा सा सॉल्व लेके आई हूँ, जिसको आप सॉल्व कर सकते हैं। स्नोकिया का हेयर केराटिन प्रोटीन मास्क है, जो आप लोग अपने हेयर में लगाएंगे तो बहुत ही अच्छी होंगे, और मैं आपको गारंटी देती हूँ कि जब अपने हेयर्स में आप लोग ये अप्लाई करना शुरू करेंगे तो आप लोग खुद एक दिन में ही रिजल्ट देखेंगे, और एक दिन में आपको इसका रिजल्ट नज़र आएगा। आपने जैसे इसको अपने हेयर में अप्लाई कर लेना है, आप लोगों ने इस तरह लेना है अपने। तो ये अप्लाई करने का मेथड कुछ इस तरह का होता है कि आप लोगों ने अपने हेयर्स में ऐसे लेकर इस तरह अप्लाई करना है और अपने रूट्स में हल्का हल्का अप्लाई करना है। उसके बाद आप लोग अब अपने हेयर को ड्राई कर लें। आयरन आप लोगों ने नहीं करना, आप लोग ड्राई कर लें। ड्राई करने के बाद आप लोगों का कोई सीरम आपका है, कोई अच्छा सीरम जो आप अप्लाई करते हैं अपने हेयर्स में, उसको लगाकर अपने हेयर को स्ट्रेट करें, और आपके हेयर 90 बल्कि 100% तक ड्राई होने चाहिए। 100% ड्राई होने के फिर उसके बाद आपने स्ट्रेट करना है। गीले हेयर्स पे कभी स्ट्रेट नहीं कीजिएगा, क्योंकि आपके हेयर उससे भी डैमेज होने का खतरा होता है। तो जब आप ये लगाएंगे तो आपके हेयर बहुत ही अच्छे होंगे। और केराटिन रिपेयर मास्क है, जिससे आपके हेयर को ये रिपेयर करता है। इसमें हार्मोन्स होते हैं, ब्यूटी अलॉन्ग विद नेचुरल। इसके अंदर आपकी हेयर्स बिल्कुल नेचुरल हो जाएंगे। इसके अंदर हार्मोन्स होते हैं जो आपके हेयर्स को एकदम रिपेयर करने में आपकी हेल्प करते हैं। दोबारा से आप लोगों को आपके जैसे ड्राई हेयर है, फिजी हेयर है, कैसे भी हेयर है, ये आप लोग अप्लाई करते जाएंगे तो आपके जो हेयर है वो बिल्कुल अच्छे हो जाएंगे। तो ये सिर्फ मैं इसलिए बताती हूँ ताकि जो हमारी आपी हैं या कोई भी ऐसी हैं जो देखती हैं ब्लॉग्स और उनको ये होता है कि हमारे हेयर अच्छे हो जाए। काफ़ी लोगों के हेयर नहीं अच्छे होते, उनके हेयर केमिकल यूज़ की वजह से या कोई आप लोगों ने खुद ही कोई टोक के लगा कर अपने हेयर को डैमेज कर लिया होता है। तो मैं इसलिए बताती हूँ ताकि जिनके हेयर अच्छे नहीं है वो ये यूज़ करके बिल्कुल अपने प्यारे से हेयर अचीव कर सके। तो मेरी होगी कि आप लोग ज़रूर इसको अचीव करें, ताकि जो आपके अच्छे से हेयर है वो आप लोगों को मिल सके, और ये बहुत ही अच्छा है, आप लोग ज़रूर। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि मेरे 3-4 दिनों से व्लॉग नहीं आ रहे, तो उसकी वजह सिर्फ ये है कि अभी वेडिंग सीज़न चल रहा है, शादियां हो रही हैं, तो उस वजह से अभी हम लोग बिज़ी चल रहे हैं, सैलून में बहुत बिजी डे हो रहे हैं, तो फिर हमें टाइम नहीं मिल पाता। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के लिए हेयर की प्रॉब्लम सॉल्व की जाए। तो मेरी तरफ से तो हाईली रिकमेंडेड है, क्योंकि हम लोग जो हमारे पास क्लाइंट सैलून्स में आते हैं तो हम उनको भी ये रिकमेंड करते हैं कि आप यूज़ करें, क्योंकि ये बजट फ्रेंडली है, आप इसको आराम से बाय कर सकते हैं। आप बेशक ना पूरा प्रोडक्ट लें, बस ये ले लें और अपने घर में यूज़ करें। और इसको आप लोग तकरीबन 20 से 15 मिनट अपने हेयर्स में अप्लाई करके रखें। उसके बाद वॉश करने के बाद आपको, जैसे मैंने बताया, आप लोग सीरम अप्लाई करने के बाद इसको स्ट्रेट कर लें, तो इससे आपके बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। आपके ड्राई फिजी हेयर हैं या आपके हेयर बिल्कुल डैमेज है, आपके हेयर ग्रोथ भी नहीं कर पा रहे सही से, तो ग्रोथ के लिए मैं बहुत ही अच्छा आपके लिए व्लॉग लेके आऊँगी। तो ग्रोथ के आपके हेयर ग्रोथ होने लग जाएंगे और आपके हेयर फॉल भी रुकने लग जाएगा, तो उसका भी व्लॉग आएगा जल्द से जल्द। तो मैं अभी सिर्फ बात कर रही हूँ ड्राई हेयर, फिजी हेयर के ऊपर, और विदाउट शाइन, जिनके हेयर में शाइन नहीं होती, तो उनके लिए बहुत ही अच्छा व्लॉग है, वो ज़रूर देखें और इसको यूज़ कीजिए। ये है स्नोकिया का हेयर केराटिन रिपेयर मास्क, जिसको हम हेयर केराटिन मास्क बोलते हैं। बहुत ही अच्छा स्नोकिया का हेयर केराटिन मास्क है, जैसे आप सबको पता है हमने स्नोकिया की हेयर रिबॉन्डिंग की थी, उसका भी बहुत अच्छा रिजल्ट आया था। तो ये मास्क भी बहुत ही अच्छा, आप लोग अपने घर में यूज़ कर सकते हैं। तो इसी के साथ आज की व्लॉग का एंड करते हैं। मिलेंगे अगले व्लॉग में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड बाय बाय।